Rainstorm over Delhi has forced flights approaching the city to go in a holding pattern. Delhi is now seeing some hailstorms, and flights have been affected, because of which the visuals on your screen are quite telling. You can see that wind leaves cars shaking on the roads. A hailstorm has battered parts of the national capital this evening, bringing traffic to a standstill at many places as the frozen pieces of ice hit windshields and motorcyclists. We also have information coming in that flight tracking websites show several passenger planes circling over Indira Gandhi International Airport. This was just a short while ago, waiting for the bad weather to clear, which would likely delay flight timings. In fact, there are several flights that may have been impacted because of this heavy rain and thunderstorm in Delhi. The bright evening sky amid the intense heat wave, which has been keeping the city on a boil for the past few days, suddenly darkened around 4:30 p.m. as this thunderstorm, accompanied by hail started just a short while ago in parts of the national capital, even Gurgaon. The weather office earlier today had forecast a thunderstorm with light to moderate rain intensity and gusty winds with speed up to 50 kilometers per hour. My colleague, meanwhile, Himanshu, spoke to the Met Department. The Met Department has predicted good monsoon this year, and he has more details for us. Take a look. दक्षिण पश्चिम मानसून इस साल समय से 3 दिन पहले केरल के कोस्ट से टकराया है और अगले कुछ दिनों में जो दक्षिण भारत के राज्य हैं वहां पर उसका प्रोग्रेशन धीरे धीरे बढ़ने वाला है। मेरे साथ डॉक्टर एम महापात्रा हैं, डायरेक्टर जनरल भारतीय मौसम विभाग। अब पहला सवाल ये है कि ये जो सैटेलाइट इमेजेस आपके पास हैं वो क्या दर्शाते हैं, अभी क्या दिशा है उसकी मानसून? मानसून अभी केरल और तमिलनाडु के कुछ हिस्से में प्रवेश कर चुके हैं और बे ऑफ बंगाल में मानसून एक्टिव है। हमारा पूर्वानुमान यही है कि अगले 3-4 दिन में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स यानी त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड और ईस्ट असम वगैरह एरिया में मानसून आ सकता है। इसके साथ साथ जो साउथ इंडिया है, साउथ इंडिया में कर्नाटक के दक्षिण हिस्सा और तमिलनाडु कुछ हिस्सा में ये बढ़ सकता है। और अभी जो स्टेटस है इसके हिसाब से दिखाया जाए तो शुरुआत जो हुई है नॉर्मल से 3 दिन पहले नॉर्मल हुई है, मगर ऐसे कुछ डायरेक्ट 1-to-1 रिलेशन नहीं है कि ये 3 दिन पहले केरल तट पर आ गया तो सभी जगह पर पहुंचे। तो इसके पहले भी आप ये कह चुके हैं कि जो मानसून की दिशा और दशा है वो कांस्टेंट नहीं रहेगी, कई बार प्रोजेक्शन से अलग भी आता है और इसकी एक वजह क्लाइमेट चेंज को देखा जाता है। आपको लगता है कि इस सीजन में भी उसका असर दिखेगा क्लाइमेट चेंज का? कोई भी मानसून ना पकड़े इस वक्त देखेंगे कि एक स्पेशल वेरिएशन होता है, मैंने कहाँ ही आपका ज़्यादा बारिश होगा और कहीं कम बारिश होगा, क्योंकि इंडिया इतना बड़ा कंट्री है, इसमें सभी जगह में यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होता नहीं। और इसके साथ साथ टेम्पोरली माने विद टाइम ऑल्सो चेंज होता है। कभी कभी लॉन्ग ड्यूरेशन वेट स्पेल हो जाते हैं जहाँ की ब्रॉडकास्ट होता है, और कहाँ ड्राई स्पेल हो जाते हैं जहाँ डेफिशिएंट रेनफॉल वजह से। मगर ये सब हम मॉनिटर करते रहते हैं। मगर जो हमारा फास्टेस्ट फोरकास्ट दिया गया है इसमें देखेंगे कि फॉर कंट्री जो होल नॉर्मल मानसून हो सकता है।